क्या आपको अक्सर ऐसा लगता है कि आप बच्चे के साथ बात करते हैं तो बच्चा बात को सुनी अनसुनी कर देता है, या आपको ऐसा लगता है कि आपको बच्चे को चीख कर बात को रिपीट करना पड़ता है, या बच्चे को अगर ऐसा आवाज़ में आप बुलाएं तो बच्चा दोबारा से पूछता है मामा क्या कहा आपने। तो आपको गुस्सा आता है कि देखें कितना लापरवाह बच्चा है, सुनी अनसुनी एक कर देता है। या कभी कभी आपको शक होने लग जाता है कि कहीं आपके बच्चे के हियरिंग का मसला तो नहीं है। आप टेस्ट करवाते हैं और उसमें हियरिंग बिल्कुल ठीक होती है। बच्चे को जब चीख कर बात करती हैं तो बच्चा कहता है मामा चीख क्यों रही हैं। टीचर जब स्कूल में सबक देता है, पढ़ाता है, तो बच्चा उसको प्रोसेस नहीं कर पाता। किताब को खोलने को कहा जाता है तो वो पहले सोचता है काफ़ी देर और उसके बाद एक्शन लेता है। तो ये बेसिकली हियरिंग का मसला नहीं है, ये ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर है। यानी कि आपके कान के कॉर्टेक्स के अंदर जो अल्लाह ताला ने मैकेनिज्म रखा हुआ है, आप जो बात करते हैं वो आपके कानों तक जाती है, वहाँ से वाइब्रेशन प्रोड्यूस होकर माइंड को सिग्नल जाते हैं, ब्रेन को सिग्नल जाते हैं कि आपने क्या अल्फाज अदा किए। उसके नतीजे में ब्रेन आपको जवाब देने के लिए ज़ुबान को हरकत में लाता है। तो ये जो मैकेनिज्म और ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में डिले होने की वजह से आपका बच्चा थोड़ा देर से रिस्पांस देता है, वो चीज़ों को प्रोसेस प्रॉपर वे से नहीं कर पाता, या जिस तरीके से सिंक्रोनाइजेशन होनी चाहिए ब्रेन की और ईयर्स की, वो प्रॉपर वे से नहीं हो पाती। इस तरह की कैफियत में बच्चा पढ़ाई में कमज़ोर हो जाता है, कम्युनिकेशन के अंदर कमज़ोर होता है, और उसकी वजह से कॉन्फिडेंस की कमी का शिकार हो जाता है। स्कूल में टीचर बच्चे को डांटता है कि तवज्जो नहीं देते, घर में वालिदैन बच्चे को डांटते हैं कि तुम लापरवाह हो, तवज्जो नहीं देते, और बच्चा फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाता है। आपको बच्चे को समझने की ज़रूरत है। ये कोई आम मसला नहीं है, ये कोई बिहेवियरल डिसऑर्डर नहीं है, ये कोई लापरवाही नहीं है, बल्कि ये ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर है। ऐसी कैफियत में बच्चा आपकी बात पे तवज्जो देने की कोशिश करता है, लेकिन उसका जो ऑडिटरी सिस्टम होता है उसके स्लो हो जाने की वजह से ब्रेन सिग्नल्स को प्रॉपर वे से कैच नहीं कर पाता, और सही तौर पे आपको बच्चा इन टाइम रिस्पांस नहीं दे पाता। होम्योपैथी में हमारे पास ऐसी अद्वियात मौजूद हैं जो बच्चों के ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर को मुकम्मल तौर पर ट्रीट करती हैं। ये कान के कॉर्टेक्स को जाकर स्टिमुलेट करती हैं, एयर ड्रम को स्टिमुलेट करती हैं ताकि उससे जो साउंड प्रोड्यूस हो, उसके साथ जो नर्वस सिस्टम अटैच है उसको जाके स्टिमुलेट करती हैं ताकि ब्रेन को इन टाइम मैसेज जाए, और फिर ब्रेन को एक्टिवेट करती हैं ताकि ब्रेन उस मैसेज को प्रोसेस करने के बाद इन टाइम टंग को ऑर्डर दे के टंग उसका रिप्लाई दे। तो इस पूरे मैकेनिज्म को अलाइन करने के लिए होम्योपैथी बहुत ही ज़्यादा मुआवन है। हमारे पास हर तरह के बच्चों के हवाले से हम उनकी तबीयत और मिजाज को मद्देनज़र रखकर इलाज मुआवजा करते हैं। यही वजह है कि होम्योपैथी इनफरादियत की बुनियाद पर आपको मुकम्मल शिफा याबी की तरफ लेके जाती है। इस तरीके इलाज के अंदर आपके बच्चे के ना सिर्फ बिहेवियर्स बेहतर होते हैं, बल्कि बच्चे के जो असल मसाइल हैं उनको भी एड्रेस किया जाता है। तो इसका मतलब है कि होम्योपैथी एक मुकम्मल तौर पर सेफ और इफेक्टिव वे ऑफ हीलिंग है। अपने इलाज मुआवजा के लिए गूगल पर सर्च कीजिए अनवार होम्योपैथिक क्लिनिक मुल्तान, या हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए drAnwarHomeo.com।